प्यारे दोस्तों बड़ा वड्डा सैलाब आ गया प्यारे बड़ा वड्डा सैलाब आ गया जे इस साल का पहला सैलाब आया बड़ा वड्डा सन 2026 का प्यारे इस साल का सब नालों वड्डा सैलाब है। चेक करो सियालकोट की ताज़ा तरीन सूरत हाल प्यारे सारे दर्रे खुले हुए ने इस साइड के प्यारे सारे दर्रे खुले हुए ने बहुत ज्यादा पानी आ गया प्यारे जैसा कि तुहानू सुबह की अपडेट दी थी प्यारे कि पानी आ रहा सी लेकिन इस टाइम पानी का फुल जोर हो गया प्यारे बहुत ज्यादा पानी आ चुके हैं।